इस फैक्ट को जानना तो आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। आपका दिल आपकी पूरी जिंदगी में तकरीबन 10,000 बार काम करना बंद कर देता है। ये तब होता है जब आप छींकते हो, मतलब कुछ पल के लिए। कई लोगों की आदत होती है जोर से छींकने की, कई लोगों का तो शौक होता है, मजा आता है ऐसा करने में। बट ध्यान रहे, आपकी छींक की रफ्तार 150 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है, जो आपके जोर लगाने की वजह से 500 तक पहुंच जाती है। और ऐसी सिचुएशन में आपकी आंखें टेढ़ी हो जाती है या आपकी पसली भी टूट सकती है। इसीलिए कभी भी छींक आए तो उसको बड़े प्रेम के साथ छींकना चाहिए। ऐसे जानवरों की तरह दुआड़ा मारकर लोगों को दाढ़ नहीं सुनानी चाहिए। अगर ये फैक्ट पसंद आया तो यार जाते जाते प्लीज एक लाइक जरूर करके